मॉर्निंग फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर वीके मिश्रा फ्रॉम गैस्ट्रो लिवर हॉस्पिटल स्वरूपनगर कानपुर। आज मैं बिल्कुल अलग टॉपिक के बारे में बात करूंगा। कभी कभी जब आप चलते हैं, आप बैठे बैठे होते हैं या आप कोई भी मूवमेंट करते हैं तो आपके ज्वाइंट से चट चट पट पट की आवाज आती है, कट कट की आवाज आती है। जो ये चट चट की आवाज आती है ज्वाइंट से, इसे कहते हैं वास्तव में क्रेपिटस। ये जो एक क्लिकिंग साउंड आती है ज्वाइंट में, आज मैं उन ज्वाइंट्स की इन आवाजों के बारे में बात करूंगा। जहां तक क्रैकिंग एंड पॉपिंग का सवाल है ज्वाइंट से, ये बिल्कुल रोजमर्रे की कहानी है। ये अपने आप होती है। कभी कभी ऐसा होता है कि हम अगर लंबे समय तक बैठे होते हैं तो हमारी जो मसल्स हैं उनमें स्टिफनेस होती है, हमारा जो ज्वाइंट है उसमें स्टिफनेस होती है, और स्टिफनेस को रिलीज करने के लिए हम कभी कभी जो ना इस तरह की चट का जो है आवाज करते हैं या अपना जो जोड़ है उसको चटकाते हैं। ये जो चट की आवाज इस तरह की आती है हमारे चटकाने से, इसे वास्तव में नॉर्मल माना जाता है, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एट टाइम्स कभी ऐसा होता है कि जब आप पैदल चलते हैं तो आप जब चलते हैं तो आपके जोड़ों से चट की आवाज आती है, या आप ये मूव करते हैं तो आपके जोड़ों से चट की आवाज आती है। ये जो सेकंड पोर्शन है, इससे लोगों के मन में ये ख्याल आता है कि कहीं कहीं ये जो चट की आवाज जोड़ों से आ रही है, ये किसी बीमारी का हिस्सा तो नहीं है, हमारी बोन्स में कहीं कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कहीं ऐसा तो नहीं है कि हमारी ज्वाइंट्स में कोई डिजीज स्टार्ट हो रही है जिसके चलते जोड़ों से चट की आवाज आती है। जरा जो ज्वाइंट्स होते हैं उनको आप ध्यान से देखिए। ये जो आवाज आती है, जो वास्तव में हमारे जो जोड़ होते हैं या जिसे ज्वाइंट्स कहते हैं, इनसे आती है। जो एक ज्वाइंट है उसमें वास्तव में होता क्या है, ज्वाइंट्स में दोनों तरफ एक एक बोन होगी जैसा ये दिखाई दे रही है। ये बोन के ऊपर एक कार्टिलेज चढ़ा होता है, इसका मतलब इस सरफेस पर भी होगा, इस सरफेस तो दोनों के सरफेस पर कार्टिलेज होगा, और जो बोन्स हैं या जो कार्टिलेजेस उनको ज्वाइन करने के लिए लिगामेंट्स होंगे जो इनको आपस में एक दूसरे से जोड़ेंगे। इसके अलावा ज्वाइंट को कवर करने के लिए एक कैप्सूल होगा, और इस पूरे के पूरे ज्वाइंट में एक लिक्विड होता है या एक तरल पदार्थ भरा होता है जिसे कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड। इसका मतलब यह है कि जो ज्वाइंट के स्ट्रक्चर को आप ध्यान से देखें तो दो बोन की सरफेसेस, उनके साथ में दो कार्टिलेजेस, लिगामेंट्स जो इनको जोड़ते हैं, ऊपर से कवर करने वाला कैप्सूल, और इसके अंदर भरा हुआ लिक्विड जिसे कहते हैं साइनोवियल फ्लूइड। नाउ जो साइनोवियल फ्लूइड है, ये वास्तव में यहीं से प्रॉब्लम आती है। जो चट कट की आवाज आती है, ये हर एज ग्रुप में आती है। कोई भी एज ग्रुप इसके लिए इम्यून नहीं है, बट साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि 60 साल की उम्र के बाद जो जोड़ से जो चट की आवाजें होती हैं वो हमेशा ज्यादा आती हैं। जो इस तरह की जो चट की आवाजें आती हैं, अगर हम साइंटिफिकली देखें तो इसे कहते हैं क्रेपिटस। ये क्रेपिटस कहलाता है। अगर हम क्रेपिटस की बात करें तो क्रेपिटस 4 तरह का होता है। नंबर 1 इज द बोन क्रेपिटस, जो हड्डी से आवाज आती है। जो एक दूसरा है इज द क्रेपिटस ऑफ द बर्साइटिस, जो हमारा ज्वाइंट होता है उसके बगल में बर्सा होते हैं, थोड़े थोड़े से सेक्स होते हैं, उनसे आती है आवाज, उसे कहते हैं क्रेपिटस ऑफ बर्साइटिस। नंबर 3 इज द ज्वाइंट क्रेपिटस, जो जोड़ों से आता है। नंबर 4 जो है ना क्रेपिटस ऑफ स्टेनोसाइनोवाइटिस, या जो साइनोवियल फ्लूइड उसके जो मेम्ब्रेन है उसमें जो इन्फेक्शन हो जाते हैं या स्वेलिंग होती है उसके चलते आता है। ये 4 तरह के जो ना क्रेपिटस होते हैं, लेकिन इनमें की हमें डिटेल में जाने की आवश्यकता नहीं है। नाउ द क्वेश्चन इज कि ये जो पटपट चट की आवाज है ये जोड़ों से क्यों आती है। जो हमारा साइनोवियल फ्लूइड है, ये जो लिक्विड मटेरियल है जो ज्वाइंट का अंदर होता है, वास्तव में उसमें कुछ नाइट्रोजन बबल्स बनते हैं। जो नाइट्रोजन के बबल्स बनते हैं, जब हम चलते हैं या मूव करते हैं या इनको चटकाते हैं तो जो नाइट्रोजन के बबल्स हैं वो वास्तव में रिलीज होते हैं। तो मूवमेंट से रिलीज होते हैं, हमारे इस तरह के मूवमेंट करने से रिलीज होते हैं, और जब इन नाइट्रोजन के बबल्स रिलीज होते हैं इनसाइड द साइनोवियल फ्लूइड, वो मूव करते हैं तो ये पटपट चट की आवाज आती है। ये बात सही है कि कभी कभी ये जो आवाज इसलिए भी आती है कि अंदर जो लिगामेंट या टेंडन होते हैं वास्तव में एक दूसरे से अगर टकराते हैं, या जो बोन जो बंप होते हैं उनसे टकराते हैं, या कभी टेंडन आपके या लिगामेंट टाइट हो गए हैं तो उनके मूवमेंट के चलते भी कभी कभी चट की आवाज आती है। लेकिन यह बात बिल्कुल सही है कि यह प्रॉब्लमेटिक कभी कभी हो सकता है अगर आपके ज्वाइंट में किसी में प्रीवियसली कोई इंजरी हुई है, कभी कोई चोट लगी हुई है, और अब आपके ज्वाइंट में अगर चट की आवाज आ रही है तो यह शायद इस चीज का इंडिकेशन है कि आपके जो लिगामेंट्स हैं उनमें कुछ इंजरी हुई, वो टाइट हुए और अब वो थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। ये बात सही है कि अगर लिगामेंट में कोई इंजरी हुई और उनकी हीलिंग इंप्रॉपर हुई है तो उसके बाद कभी कभी चलने फिरने में ये जॉइंट से चट चट की आवाज आने लगती है। बट
बाय एंड लार्ज साइंस ऐसा मानती है कि जो नॉर्मली इस तरह की जो चट-चट की आवाज होती है, ये किसी भी बड़ी बीमारी का संकेत नहीं है। तो अगर आपके ज्वाइंट में चलने फिरने से चट-चट की आवाज आती है, तो आपको इसके लिए बहुत परेशान होने की जरूरत नहीं है। बिल्कुल ये सच्चाई है कि जैसे-जैसे हमारी एज बढ़ती है, तो इस तरह की जो आवाजें हैं ज्वाइंट से, दे आर वेरी कॉमन, वो अक्सर आती रहती हैं। जो नी ज्वाइंट है या जो घुटना है, ये आवाज इससे सबसे ज्यादा आती है, और सबसे ज्यादा तेज आवाज का जहां तक सवाल है, वो नी ज्वाइंट से ही आती है। लेकिन ऐसा नहीं है, आपके हिप ज्वाइंट से आवाज आ सकती है, आपके शोल्डर से आ सकती है, आपकी नेक से आ सकती है, स्पाइन से आ सकती है, बाय एंड लार्ज किसी भी ज्वाइंट से आ सकती है। लेकिन नी ज्वाइंट इज द कॉमनेस्ट, इन सबसे तेज आवाज आती है तो नी ज्वाइंट से ही आती है। नाउ पॉइंट इज कि अगर आपको पेन नहीं है एंड स्वेलिंग नहीं है, तो बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। जहां तक ये जो चट-चट की आवाज है, वो बिल्कुल नॉर्मल है और इसको बिल्कुल हार्मलेस माना जाता है। अगर ये आपको मूवमेंट करने से हो रही है, किसी एक पर्टिकुलर एंगल में मूवमेंट करने से हो रही है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। साइंटिफिकली ऐसा माना जाता है कि आप कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस करें, और ये इस तरह की स्ट्रेचिंग एक्सरसाइजेस करेंगे तो ओवर ए पीरियड ऑफ टाइम इस तरह की जो साउंड्स हैं वो डिसअपियर हो जाती हैं। ये भी बात सही है कि अगर मसल में या जॉइंट में स्टिफनेस है तो इस तरह की आवाज आती है। साइंटिफिकली अगर आप इस तरह की जॉइंट की स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करते हैं तो इस तरह की जो आवाजें हैं अपने आप ही खत्म हो जाती हैं। लेकिन अगर आपके जॉइंट में इस तरह की चट-चट की आवाज आती है चलने फिरने से, और उसके साथ कुछ और सिम्टम्स आते हैं, तो आपको वॉच करने की जरूरत है। इन सिम्टम्स को ध्यान से देखिए। अगर चट-चट की आवाज के साथ में आपका जो जॉइंट है उसमें पेन आ रहा है, अगर मूवमेंट करने के साथ जॉइंट में पेन आ रहा है और चट-चट की आवाज भी आ रही है, अगर ये दो चीजें हैं तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। अगर आपके जॉइंट में चट-चट की आवाज है और जॉइंट में स्वेलिंग भी आ गई है, तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। अगर आपके जॉइंट में चट-चट की आवाज आ रही है चलने से, इसके अलावा आपको लगता है कि जॉइंट आपका डिफॉर्म हो गया है या टेढ़ा-मेढ़ा हो गया है, आपको अपने डॉक्टर से बात करने की जरूरत है। और लगातार अगर आपको लगता है कि एक पर्टिकुलर मूवमेंट या पर्टिकुलर एंगल, इसी के चलने पर यह आवाज आती है चट-चट की, उसके साथ, तो आपको अपने डॉक्टर को बताने की जरूरत है। कभी कभी ऐसा होता है कि जो जॉइंट्स हैं वो वास्तव में सबलक्सेशन हो जाता है या डिसलोकेशन हो जाता है, तो भी चट-चट की आवाजें आने लगती हैं। तो अगर जॉइंट में ऐसा लगता है कि आपको जॉइंट ढीला हो गया है या बोन आपकी डिसलोकेट हो गई है और आवाज आ रही है, तो आपको अपने डॉक्टर को दिखाने की जरूरत है। तो चट-चट की जो आवाज आती है जॉइंट से, वो 90% एकदम नॉर्मल है। एज के साथ इसका इंसिडेंस बढ़ता है। ये कभी किसी बड़ी बीमारी का संकेत नहीं है, लेकिन ये 5 चीजें ऐसी हैं जिनको आपको ध्यान रखने की जरूरत है। अगर जॉइंट में चट-चट के आवाज के साथ ये 5 चीजें आ रही हैं, जैसा मैंने आपके सामने रखी, तो आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने की जरूरत है। तो जहां तक पॉपिंग एंड क्लिकिंग या जो क्रिपिटस है इन द जॉइंट इज अ कॉमन प्रॉब्लम, अगर आप समझते हैं कि इस एंगल को समझने में ये वीडियो आपको हेल्प करता है, तो जरूर शेयर करें। मैं डॉक्टर वीके मिश्रा फ्रॉम गैस्ट्रो लीवर हॉस्पिटल, स्वरूप नगर, कानपुर। थैंक यू वेरी मच।